Working with Kabir is always fun. I have like always worked with him. So वो एक टीम बन गया और अमिताभ हमारे साथ फैंटम में काम किया और बच्चन चौधरी ने किया. सो ये गाना बनाने के बाद तो ऑब्वियसली अमिताभ की बात विद हुक सेकंड वीडियो में कैसे तू हुक में आया दैट यू As usually it happens, I write on the other tunes, so धुन बदल गई थी and brief था basically. तो मैं सोच रहा हूँ क्या किया जब जिस वक्त कहानी है सेलिब्रेशन और एंटरटेनमेंट इन्फॉर्मेशन का सबसे जो कॉमन जो मीडियम था दैट वाज रेडियो. तो एक पब्लिक प्लेस पे अगर सेलिब्रेशन हो रहा है कुछ तो उसमें रेडियो का कनेक्शन है. नॉट टू मेंशन कि आज के जमाने में भी मतलब रेडियो की खास जगह है मर्चेंटरी में. सो इट वाज क्वाइट अ क्यूट हुक सजन रेडियो बजाइयो जरा एंड कबीर लाइक्ड इट दादा लाइक्ड इट एंड वर्क. आई थिंक अभी सब रेडियो स्टेशन को ये कट के गाते रेडियो आप लोग आप तक जितना मन चाहे आप अपना नाम डाल के बजा सकते हो. हाँ, बजा सकते हो जितना मन चाहे. और क्या ये फिल्म वाज बेस्ड इन लाइक अर्ली लाइक 62. सो इसका ऑर्केस्ट्रेशन में भी आप अगर एंड इट इज बेस्ड इन लिटिल ब्रिटिश इरा दैट कॉलोनियल टाइम. तो विद दैट इंडियन वी यूज एकॉर्डियन एंड the kind of orchestration you've done which reminds you of that era. Even the antara which is not there in the promo is a very like a very melodious classic type antara. So we've kept that feel all through ki ye film ke saath bhi ekdam jaye so that aur aaj ka audience ke saath bhi jaye, aaj bhi sab enjoy kare aur movie ke script ke saath bhi jaye. Right, it's a beautiful song, and Salman is actually looking like a child in the song. You know, that innocence exudes, you know, when he dances with the, when he gives those expressions. All right, so moving on to Sanujit sir, but I guess I experienced how was the overall response? When we first heard the song, that was our expression, that image of Salman, that was we were completely overjoyed, and the idea of having this entire listening pre-listen setup was born from that first listen. It's an incredible experience for us to be one working with Pritham again. This is like a man with Midas touch, Amitabh, and also our first project with Kabir Khan, and also with Salman Khan. So it's something really special for Sony Music. True, true. Wow. And Amar sir, the most important thing, on May 16th, launched in Dubai, what would you like to share with us about that? So this is the first time that any film out of India will launch a song outside the country. I think for us it was really important because usually when we release a film on Eid, our promotion time is the month of Ramzan, and we unfortunately can't do much there. And that's a market that shows a lot of love for Salman as well. 30-40% of our business in the overseas market comes from the Gulf, and we really wanted to reach out to his fans there. So yeah, this time we're going to go. We all leave in a few days, and we're going to go make a lot of noise there. With Salman, and we have our fingers crossed. We hope that audience loves the song as well. Lovely, lovely. And I'm sure that you all must be having a lot of questions, so I would now like to announce an open forum, and you can ask whatever questions you have. और रेमो सर से भी है कि जब सेल्फी आपने किया, उसके बाद ये बहुत बड़ा एक आपके लिए टफ चीज रही होगी, अब उससे बेहतर हम क्या दे दें, तो इसके लिए कितना तैयार थे, और रेडियो बजाइयो जरा के लिए किस तरीके से आप दोनों ने कोरियोग्राफ किया और गाना बनाया? म्यूजिक बना दे बोले. हाँ, अभी वो प्रेशर पहले क्या क्या वो प्रेशर अगर मैं रखता था तो फिर बहुत मुश्किल हो जाता मेरे लाइफ में. मैं अभी 150 फिल्म्स तक कर चुका हूँ, और तो मेरा कभी भी कोई भी गाना बनाने के पहले जो मेरे को इंस्पायर करते हुए स्क्रिप्ट, और मैं ये हमेशा बोल चुका हूँ, आई थिंक एनी म्यूजिक इज अ कोलैबोरेटिव एफर्ट. हम अकेला कुछ नहीं कर सकते. इट्स द डायरेक्टर एंड द म्यूजिक डायरेक्टर एंड द लिरिसिस्ट. तो इसमें कबीर के साथ मैं पहले काम कर चुका हूँ, और कबीर इज वेरी एक्सट्रीमली इंस्टिंक्टिव अबाउट म्यूजिक को, और कबीर बैलेंस करता है कि फिल्म भी बहुत इंपॉर्टेंट है और गाना आपको सुन के मजा भी लगना चाहिए, लेकिन आप हमेशा कबीर का
कोई भी अर्लियर फिल्म ले लीजिए, इट इज अ इंटीग्रल पार्ट ऑफ द मूवी, ही थिंक्स दैट वे. सो आई हैव आल्सो स्टार्टेड थिंकिंग लाइक हिम आफ्टर, आई थिंक दिस इज आवर फोर्थ प्रोजेक्ट फ्रॉम न्यूयॉर्क. सो आई न्यू द काइंड ऑफ सॉन्ग विल व्हिच विल फिट इन दिस. इसमें कोई सेल्फी का हैंगओवर नहीं था कि सेल्फी के बजरंगी, बस बजरंगी इज अनदर फिल्म एंड दिस इज अ कंप्लीटली डिफरेंट काइंड ऑफ मूवी. सो according to the situation, a celebration situation, according to the situation, whatever came in my mind, I presented a few tunes to Kabir and he liked, he chose this one. And after that, Amitabh iske upar kaam kiya aur he came up with the hooks, Hajar Radio Bajaye Bajaye Zara. So this is a process how which, how any song is made actually. Exactly, I think Pritam Tan sir बोल दिया. मुझे इनको स्क्रिप्ट इंस्पायर करती है, मुझे म्यूजिक इंस्पायर करता है जिनमें कोरियोग्राफ करता हूँ. म्यूजिक से प्रीतम दा ने मुझे इंस्पायर कर दिया, कैरेक्टर के इस गाने में कौन डांस कर रहा है. इट्स नॉट अबाउट सलमान खान डांसिंग बट व्हाट इज ही प्लेइंग इन दैट, दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट कि गाना किस पे कोरियोग्राफ करना है. तो वो कैरेक्टर इंस्पायर करता है एंड आई थिंक इट्स अ ब्यूटीफुल कैरेक्टर हु मेक डांस इन द फिल्म. कबीर सर पोस्टर आए फिर टीजर आया, अभी गाना आ रहा है, ट्रेलर कब आएगी? वेरी सून. ये एक्चुअली जो पैटर्न है ये हमने बजरंग में भी फॉलो किया था. पहले टीजर निकाला था, फिर सेल्फी थिएट्रिकली रिलीज किया था और फिर ट्रेलर आए थे. वी आर फॉलोइंग द सेम पैटर्न नाउ हियर. सो ऑन द 24th वी कम आउट विद अ थिएट्रिकल ट्रेलर. मेरा सवाल रेमो सर से, गाने में डांस के जो स्टेप्स हैं थोड़े रेट्रो नजर आ रहे हैं, जैसे भगवान दादा का जो दूसरे, तो ये इंटेंशनली क्योंकि रेडियो रेट्रो हाँ वो जुड़ा है. बड़ा अजीब हो जाता अगर मैं आज के स्टेप डाल देता उसको, क्योंकि इस फिल्म इज अबाउट 62 तो मुझे आई हैड टू स्टिक टू दैट जॉनर. और उस टाइम पे जो चलते थे ज़्यादातर जो भगवान दादा के टाइप के स्टेप्स काफ़ी चलते थे, तो वही दिमाग में रख के उसी तरीके से कोरियोग्राफ किया. आप भगवान दादा के फैन रहे हैं? ऑफकोर्स कौन नहीं है. डांसिंग में आई थिंक सबसे पहले अगर हमारे यहाँ के डांसिंग स्टार हैं कोई तो आई थिंक भगवान दादा हैं, तो ऑफकोर्स उनका कौन स्पेशली मैं वही फैन. मेरा क्वेश्चन आपसे ये है कि जब भी आप सलमान के साथ सलमान को कोरियोग्राफ करते हैं, लाइक पहले आपने सेल्फी ले रहे में किया है, वो ऐसे स्टेप्स करते हैं कि जो कॉमन पब्लिक कर सकती है, तो आप जब भी सलमान को कोरियोग्राफ करते हैं कौन सी ऐसी चीजें आपके माइंड में होती हैं सो दैट यू नो व्हिच एवरीबॉडी कैन डू? आई थिंक सलमान सर जो भी स्टेप करते हैं वो भले मेरे साथ करें किसी और के साथ करें वो सिग्नेचर बन ही जाता है कैसे कुछ भी स्टेप हो, बट आई मेक श्योर कि वो वैसा स्टेप करें जो डेफिनेटली मैं चाहता हूँ कि सभी लोग डांस करें उनके साथ, जब वो देखें जो गाना सुने. तो मैं चाहता हूँ कि जब भी वो गाना ये गाना बजे तो सबको पता होना चाहिए कि इस पर क्या स्टेप होगा, तो सिंपल होना चाहिए ताकि सभी कर सकें, बच्चे से लेके बड़े लोग, आप लोग भी जैसे अभी आपने किया एकदम सिंपल. सो या प्रीतम दा, माय क्वेश्चन इज टू यू, वी लव द सॉन्ग रियली, डज अरिजीत हैव अ सॉन्ग इन द फिल्म? जस्ट डब्ड वन सॉन्ग, सो वी डोंट इवन नो व्हिच व्हाट विल द सिंगर टेक. सो थैंक यू. One week we'll come to one song, then this song. ये गाना है कमाल खान और अमित मिश्रा, उस मर्ज वर्ज है, कमाल आर खान नहीं, कमाल खान. या मेरा क्वेश्चन कवि सर से है, हाय यहाँ पे सर, मेरा सबसे पहला क्वेश्चन है कि ट्यूबलाइट चाइना में कब रिलीज होगा, उसका कोई रिलीज डेट और उसके बारे में अगर आप थोड़ा डिटेल दे पाए हमें तो. देखिए चाइना का सिस्टम ऑफ रिलीज है वो अलग सिस्टम है, उनका कोटा सिस्टम है जिसमें एक साल में सिर्फ 32 फिल्में चाइना के बाहर प्रोड्यूस हुई हैं वो रिलीज होती हैं, तो आप कोई भी ऐसे प्रेडिक्ट नहीं कर सकता डेट, वो डिपेंड करता है, वो सबमिट हम करेंगे वो देखेंगे, अगर वो कोटा में आएगी तब फिर वो नेगोशिएशन होके फिर डेट सेट होती है. और चाइना वर्जन में डब कौन करेगा आपके हिसाब से? चाइना वर्जन तब बनेगा जब पहले वो एक्सेप्ट करे, एक बार वो रिलीज डिस्ट्रीब्यूशन प्लान बन जाएगा फिर ये सब बातें चलती हैं. ऐसी खबरें आ रही कि जैकी चैन का नाम आ रहा है कि वो डब कर सकते हैं.
अगर करें तो बहुत बढ़िया होगा, लेकिन अभी हम वहाँ पहुँचे नहीं। ओके, थैंक यू सो मच। अमिताभ सर, मुखड़ा और दोनों दो या तीन अंतरे जितने भी होंगे, कोई मुश्किलात का सामना करना पड़ा आपको, थोड़ा वो प्रोसेस बताएं। मुश्किल सर कुछ उतना हुआ नहीं, जैसे कि आप पूछ रहे थे कि मतलब कोई इंस्पिरेशन क्या, मेरे लिए प्राइमरीली हमेशा धुन से आती है, तो दादा की जो ये धुन थी इस पे थॉट जल्दी आया। प्लस स्क्रिप्ट में जैसे रिक्वायरमेंट है कि रेडियो वॉज फिटिंग द बिल्ड बेटर, मतलब आप ऐसी सिचुएशन में अगर 62 की कहानी है तो आप वहाँ सेल्फी नहीं डाल सकते, आप डीजे वाले बाबू नहीं डाल सकते, तो रेडियो सही बैठ रहा था। एंड अपने आप मतलब जो थॉट्स वो स्मूथ है, मतलब ज़्यादा जद्दोजहद नहीं करनी पड़ी इस गीत को करने के लिए। सो रेडियो एक्चुअली काफ़ी इंटेग्रल पार्ट है पूरी स्टोरी टेलिंग का भी, तो 62 में है, जंग हो रही है, तो रेडियो बिकम्स वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट ऑफ द वर्ल्ड फॉर इंफॉर्मेशन एंड न्यूज, तो वो आता जाता रहता है। किशन, हम ये नहीं कह रहे कि हम नहीं चाहते कि हम 200-300-400 crore करें, लेकिन यू कांट मेक अ फिल्म कीपिंग दैट इन माइंड, बिकॉज ऑनेस्टली यू नो जैसे प्रीतम ने भी कहा अगर वो प्रेशर ले लेना तो आई थिंक गलत डिसीजंस लेंगे। अगर मैं प्रेशर ले लेता कि एक मेरी जो भी फिल्म पहले हिट हुई है उसी की तरह मैं बनाऊं, तो हो सकता है वही करता रहता, एक्शन फिल्म बनाते रहता, नहीं किया वो, इसलिए बजरंगी पैदा हुई, बजरंगी के बाद कुछ और अलग करने की कोशिश करी तो अभी ट्यूबलाइट आ गई है, तो आई थिंक वो प्रेशर नहीं ले रहे हैं। अगर हो जाए तो वाह बहुत मजा आएगा, लेकिन उस प्रेशर के साथ हम आगे नहीं बढ़ रहे। We'll take the last two questions. एक और सवाल है सर, सलमान सर प्रेजेंट नहीं है तो क्या कर रहे हैं? सलमान अपनी दूसरी फिल्म शूट कर रहे हैं अबू धाबी में, टाइगर जिंदा है, तो इसलिए इस टाइम वो नहीं हो सकते हैं। जब वो बीच में आएंगे तब एक और कुछ इवेंट हम करेंगे। कबीर सर आपसे मिलना नहीं हो पाया था, इस बीच तो खबरें थी कि ये किसी फिल्म से प्रेरित है या अडॉप्ट की गई, ये ऑफिशियल अडैप्टेशन है, एक छोटी फिल्म बनाई गई थी कॉल्ड द लिटिल बॉय, तो उसका स्टोरी राइट्स हमने लिए थे, बिकॉज वो कहानी अलग है, वो रिलीजन के बारे में, अलग छोटे बच्चे के बारे में, लेकिन उसका एक सीड ऑफ आइडिया हमें अच्छा लगा था, तो हमने फिल्म मेकर से पूछा कि हम इसको अडैप्ट करना चाहते हैं हमारे कॉन्टेक्स्ट में, हमारे हिस्टोरिकल कॉन्टेक्स्ट में, हमारे सिचुएशन में, तो दे एग्रीड, और फिर वहां से हमने वो राइट्स लेके फिर हमने स्क्रीन पे डिलीवर किया। ऑलराइट, थैंक यू, थैंक यू वेरी मच, थैंक यू, गुड इवनिंग, वी विल टेक द लास्ट क्वेश्चन, थैंक यू। हाय, गुड इवनिंग सर, आई एम तुषार फ्रॉम रेड एफएम। सर, मूवी में हीरोइन कौन है? मूवी में हीरोइन एक बहुत ही फेमस चाइनीज एक्ट्रेस जूजू, उनका नाम है, वो हीरोइन है, उनका एक शॉट था इसमें टीजर में। थैंक यू।